अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ड्राइवर जॉब्स इन दुबई के फेसबुक पेज और यूट्यूब पेज से मैं हाजिर हूं। दोस्तों, आज भी आपके लिए न्यू एंड अपडेटेड जॉब लेकर आया हूं, तो चलते हैं सबसे पहले जॉब की जानिब। सो फ्रेंड्स, ये न्यू एंड अपडेटेड जॉब है। हैवी ट्रक ड्राइवर रिक्वायर्ड इन दुबई। सो लेट्स चेक आउट द डिटेल्स एंड रिक्वायरमेंट फॉर द जॉब। Heavy truck driver required in Dubai. Urgent requirement for heavy truck driver, license number 4, flatbed vehicle, immediate joiners, salary 2500 plus overtime plus accommodation, transport, medical and visa. Work location Dubai, working hours 8 hours plus overtime. So friends, ये जॉब की डिटेल्स हैं जो कि अर्जेंटली हैवी ट्रक ड्राइवर रिक्वायर है, जो कि लाइसेंस नंबर 4 होना चाहिए, फ्लैट बेड व्हीकल। और आपको जो है ज्वाइन फौरी तौर पे आपको ज्वाइनिंग देनी होगी। और इसके साथ ही जो सैलरी है वो तकरीबन 2500 आपकी बेसिक सैलरी है। इसके साथ जो भी आपका ओवर टाइम होगा, आपको रिहाइश, आपको ट्रांसपोर्ट और मेडिकल और वीज़ा आपको प्रोवाइड किया जाएगा कंपनी की तरफ से। और जो जॉब लोकेशन है और वर्क लोकेशन जो वो दुबई है। सो फ्रेंड्स, वर्किंग आवर्स आपके 8 आवर्स होंगे। इसके ऊपर जो भी आप करेंगे वो ओवर टाइम में इंक्लूड होगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपके पास प्रीवियस एक्सपीरियंस है हैवी ट्रक ड्राइवर का और लाइसेंस भी है आपके पास वैलिड, देन आप एलिजिबल हैं और इजीली अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आप डायरेक्टली अपनी करंट अपडेटेड जो सीवी है वो इनको इस नंबर पे व्हाट्सएप कर देंगे, जो कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है और जॉब की डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा, अवेलेबल है उसमें भी ये नंबर, तो आप इजीली उनको व्हाट्सएप कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको प्रोसेस समझ में आ गया होगा, जो कि बहुत ही आसान प्रोसेस है। सो फ्रेंड्स, ये कुछ लिंक्स हैं जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल हैं। अगर आप मज़ीद जॉब सर्च करना चाहते हैं तो विजिट कीजिए हमारा फेसबुक पेज और विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट। इस वेबसाइट पे डेली बेसिस पे जॉब अपडेट होती हैं। इसके अलावा अदर कैटेगरीज की भी जॉब हैं, वो भी डेली बेसिस पे अपडेट होती हैं, तो आप इजीली विजिट कर सकते हैं और अपने क्राइटेरिया से रिलेटेड जॉब को सर्च करते हुए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाजमी देखा करें, ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी किसी भी जॉब पे अप्लाई करने के लिए। तो दोस्तों, ये लिंक्स जो हैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में यूट्यूब पेज पर अवेलेबल हैं, तो आप वहां से इजीली विजिट कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है आज का प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा, जो कि बहुत ही इजी प्रोसेस था। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मुझे इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा बहुत। अल्लाह हाफिज़।